जुखाम खांसी कोरोना से बचाने के लिए मैं काढ़ा बनाने जा रहा हूँ। कैसे बनाते हैं, क्या ले लेते हैं, काली मिर्च, दालचीनी, तुलसी, अदरक और शहद हम बाद में डालेंगे। इन सब को कूट कर मैं काली मिर्च और दालचीनी को मैं कूट लेता हूँ, ये देखिए। और तुलसी और अदरक को मैं तुलसी डाल दूँगा पानी के अंदर। तो 2 कप पानी के अंदर मैंने तुलसी, अदरक, काली मिर्च, तुलसी और दालचीनी ये सब डाल दिया है। और इसको हम तब तक उबालेंगे जब तक पानी बिल्कुल आधा नहीं हो जाता। आधा हो जाता है, चलो उबलने के बाद, उसके बाद इसको कप में डालेंगे और शहद मिलाकर हम पियेंगे। तो इससे बहुत अच्छा काढ़ा है, देसी नुस्खा है। 1 चम्मच शहद मैंने डाल लिया है। जब तक हमारा काढ़ा गर्म हो रहा है, इसको गर्म हो जाने दीजिए, जब तक आधा रह जाएगा उबल उबल के। उसके बाद हम इसको डालेंगे अपने कप के अंदर, घोलेंगे। तो चलिए हम इसका वेट करते हैं। ये हम देसी नुस्खा बना रहे हैं। अदरक, काली मिर्च, तुलसी, दालचीनी मिलाकर ये हम पानी के अंदर उबाल रहे हैं जब तक ये आधा हो जाएगा। उसके बाद हम इसको शहद में मिलाकर पियेंगे। तो ये बहुत ही बेहतरीन काढ़ा है, गले के लिए, जुकाम के लिए, खांसी के लिए और कोरोना के लिए भी। ये उबल के आधा रह गया है, 1 कप रह गया है 2 कप से। इसको अब हम कप में डालेंगे, शहद जिसमें शहद पहले से डला हुआ है, और छान लेंगे। और छानने के बाद में ये कितनी बढ़िया एकदम, ये हमारा काढ़ा रेडी हो गया है। जुकाम, खांसी, बुखार और हर बीमारी से, कोरोना से बचाने का काढ़ा रेडी हो चुका है। अब चलो इसको पीते हैं। बाकी आप लोग सजेशन दे सकते हो अपना कि क्या चीज़ मुझे और ऐड करनी चाहिए थी। थैंक यू सो मच।